29 जनवरी 2023, इसी महीने बस मतलब एक ही महीना बचा हुआ है, तो मैं ट्रेनिंग प्रोग्राम करने वाला हूँ नरसिंहपुर मध्य प्रदेश में, जिसमें आपको मैं 16 से भी ज्यादा प्रोडक्ट की प्रैक्टिकल जानकारी देने वाला हूँ और इसका बिजनेस शुरू कैसे करें आप कम से कम अमाउंट में, पूरी जानकारी देने वाला हूँ। इसकी जो फीस है सिर्फ 2000 रुपए है। तो आप इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर मुझे कॉल या व्हाट्सएप करके अपनी सीट बुक कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों मैं आपको इसमें ट्रेनिंग सर्टिफिकेट भी दूंगा जो ऑल इंडिया वैलिड रहेगा। आप पूरे भारत में इसकी मतलब कहीं भी आप इसको यूज कर सकते हैं, केमिकल के लिए, लाइसेंस के लिए, लोन के लिए, कहीं भी आप इस मेरे ट्रेनिंग सर्टिफिकेट को आप इसका यूज कर सकते हैं। तो अगर आप मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम को ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके अपनी सीट बुक करें।